अस्सलाम वालेकुम। आप देखते हैं यूट्यूब चैनल कार मैन एमजे। तो आज आपको बताते हैं निसान डिसन का टाइमिंग। तो जी शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने चेंज लेने, ठीक है, और दरमियान वाला जो गिरारी है वो लेने, ठीक है। सबसे पहले आपने नीचे बराबर रखने, ठीक है। नीचे जो क्रिंग का निशान है और जो चेंज का निशान है वो बिल्कुल आपने बराबर रखने, ठीक है। फिर आपने जो दरमियान वाला जो गिरारी है वो बिल्कुल आपने सेंटर में लगाने, उसमें जो निशान है वो आपने उसके साथ बराबर करने चेंज के साथ, ठीक है। फिर आपने उसमें जो आपका जो बोल्ट है वो लगाने, ठीक है। वो बोल्ट लगा लिए। तो फिर आपने जो पट्टी है वो भी लगाने, ठीक है। तो जी माशाल्लाह अभी हमने एक पट्टी लगाई है, ठीक है। पट्टी लग गया तो अभी दूसरा भी लगाने। तो ये माशाल्लाह लग गया पट्टी। अब इसको टाइट करने। तो जी ये टाइट हो गया। अभी हमने एडजस्टर लगाने, जो चेंज का एडजस्टर है वो लगाने। ये जी एडजस्टर भी हो गया। अभी हमने एडजस्टर को टाइट करने। तो माशाल्लाह टाइट हो गया। अभी सबसे पहले और सबसे आखिर वाला जो जंजीर है वो हमने लगाने, ठीक है। इसका सबसे पहले बात यही है कि आपने जो कैम है ना वो ये दोनों एक ही तरह है, ठीक है। लेकिन सबसे पहले उसमें जो काटर वाले निशान है वो आपका सीधा नहीं आता। तो आपने ख्याल रखने, जब आपका टाइमिंग सीधा नहीं आएगा तो ये आपने जहन में रखने कि आपका कैम ठीक नहीं लगा हुआ है, ठीक है। तो माशाल्लाह ये लग गया नीचे क्रैंक का निशान, ठीक है। दूसरा ये दरमियाना वाला हो गया और जो नीचे वाला पुली है वो भी हो गया। और ये एक कैम का, ये दूसरे कैम का हो गया, ठीक है। अभी आपका जो कैम का लोकेशन है वो भी आपको दिखाते हैं, ठीक है। तो कैम का लोकेशन आपने देखने, ये बिल्कुल सही सेम आते हैं, लेकिन कैम का जो निशान है वो आपको सही नहीं आएगा। तो जो निशान लेके आने सही, आपने फिर कैम सही तरीके से लगाने। तो ये हो गया कैम का निशान। तो माशाल्लाह ये दरमियाना वाला हो गया। सारे अपने चेक करने। इसका जो डलको का टाइमिंग है वो भी आपको दिखाते हैं, वो भी आपने इस तरह इसके साथ किस तरह लेके आने। तो अब ये डलको का टाइमिंग लगाने। ये जी हो गया डलको का टाइमिंग। आपने जो पहला वाला प्लग है उसके साथ आपने जो रोकड़ का जो साइड वाला मुंह है वो आपने बराबर रखने। तो आपका जो टाइमिंग है वो बिल्कुल सीधा जाएगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत शुक्रिया। अपना भी ख्याल रखें, उस चैनल का भी। अल्लाह हाफिज़।